हाय गाइस, आई एम सुमित। आपका स्वागत है अपने चैनल एसपी मोटर पे। तो आज हम करेंगे फर्स्ट गियर चैलेंज और 0 to 60, 0 to 100 अपाचे 164V BS6 मॉडल और R15 वर्जन 3 Bs4 पे। तो वीडियो को एंड पे देखो और सबसे पहले यूट्यूब पे हमने करा है ये। R15 V3 Bs4 फर्स्ट गियर चैलेंज। Zero to 100, 0 to 50। तो हाय गाइस, आई एम प्रमोद यादव। तो ये था फर्स्ट गियर चैलेंज 0 to 60 एंड 0 to 100 R15 V3 Bs4 और अपाचे 160 Bs6 मॉडल के बीच में। तो काफ़ी अच्छी बाइक है गाइस ये, और थैंक्स टू सिमरन टीवीएस जिन्होंने हमें बाइक प्रोवाइड करी वीडियो के लिए। तो बताएं कैसी लगी आपको बाइक। अगर आपको इस फुल रिव्यू वीडियो चाहिए और कुछ बाइक के बारे में जानना है तो कमेंट करें वीडियो में ज़्यादा से ज़्यादा, तो हम इसके लिए वीडियो लेके आएंगे। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दे, शेयर कर दे और कमेंट जरूर करें और सब्सक्राइब कर दे चैनल को यार, सब्सक्राइब कर दो। आपका स्वागत है अपने चैनल जिन्होंने हमें बाइक प्रोवाइड करी वीडियो के लिए, और सब्सक्राइब करें चैनल को यार, सब्सक्राइब कर दो फटाफट। अच्छा वीडियो बनाएगा तू।